This call is now being recorded. Good morning, everyone. We are already talking about problems based on inverse trigonometry. So we'll continue with discussion of certain questions which require the understanding and the learning of the formulas, which we already have covered. I already given this question to you in your homework, and a simple hint was there. Let's consider LHS. So this is cot inverse 7 plus cot inverse 8 plus cot inverse 18. And by the formula, we know I can write first term as tan inverse 1 by 7. Next term would be tan inverse 1 by 8. And then tan inverse 1 by 18. And then start applying the formulas in a systematic manner. Combine first two terms and note that 1 by 7 into 1 by 8, the product xy is 1 by 56, which is clearly less than 1. I can apply the formula directly, which is tan inverse x plus y upon 1 minus x into y. So you should be able to recall all these formulas, and followed by a simple LCM, 15 by 56, and here it will be 55 by 56. Simple LCM and calculation is being done so that this will become, see, 56 will get cancelled out, and 15 by 55, 5 pe cancel hua. So tan inverse of 3 by 11 plus tan inverse of 1 by 18. Again, check it out, the product of xy, clearly this is less than 1. So I can apply the formula. Go for applying the formula, tan inverse x plus y upon 1 minus x into y. Take the LCM and simplify. For sure, it will come out to be tan inverse 1 by 3. And which is actually equal to cot inverse of 3, which is our RHS, hence proved. So you can verify this part in your homework. Simple calculation is there. So I'm sure the basic idea is clear. Though we already have the formulas for cot inverse x plus cos inverse y also, but unnecessarily we are not going to increase the number of formulas. Therefore, I haven't considered that specific formula. Consider this question. You have to prove this result. Sine inverse 3 by 5 minus sine inverse 8 by 17 is cos inverse of 84 by 85. We already have discussed the basic idea. And in fact, I think we consider the same question. So please check it out. The basic idea is one option. You convert everything in the terms of tan inverse using the triangular method. We can get this expression in tan inverse and tan inverse, and then apply the formulas for tan inverse x minus tan inverse y and so on. And that will convert to this tan inverse. Otherwise, I could have applied by considering the LHS directly, but I would recommend to avoid this approach. Means, because there I am going to make use of this formula, x sine inverse x minus sine inverse y. Wo ye formula ho jata hai when we use it. I already have discussed the formula, but generally, if possible, we should avoid this formula. So, isliye
triangular approach is more easier and convenient, and in examination try to follow that only. But नीचे वाला भी गलत नहीं है, फिर मैं बता रहा हूं, we are just going to avoid it. Consider a similar question. Look at the LHS. 2 tan inverse 1 by 5 plus secant inverse 5 root 2 by 7 plus 2 tan inverse 1 by 8 is pi by 4. If I observe carefully, first term and last term both are in the form of tan inverse, and I can take in fact 2 common. So this would become tan inverse 1 by 5 common yahan or plus tan inverse 1 by 8. And note the particularly this term secant inverse wali. Consider a triangle for this. And what is secant inverse? Secant ki term mein agar hum sochte hain, to secant kya ho jata hai? Cos ka reciprocal ho jata hai. To cos ki term mein agar aap sochenge, to kya banne wala hai ye? Actually, cos inverse 7 by 5 root 2. To cos kya ho gaya? Base by hypotenuse. Pythagoras theorem से हम ये निकाल लेंगे कितना आ रहा है 7 का square minus कुछ लिखने में शायद गलती हुई है, this is cos inverse 7 by 5 root 2 और cos हो गया base by so base by hypotenuse. अच्छा हाँ ठीक है. So the length x, this x would be under the root hypotenuse wala square minus 7 ka square, which is 50 minus 49. Simply ye aa gaya 1 ke equal. Right. So that in terms of tan inverse kya ban jayega ye expression? Perpendicular by base. So this was in fact only tan inverse of 1 by 7. Bas iske baad to simple hai. Aapne yahan pehle formula laga diya. Tan inverse x plus y upon 1 minus x into y. And let me just copy this as it is. And this is 2 tan inverse, take the LCM 40, so yahan aa gaya 13 by 40 upon 39 by 40. Simple hai, one can easily cross check. And finally this is 2 tan inverse 13 by 39 ho gaya 1 by 3. And then recall, अभी यहां क्या आ गया है 2 tan inverse. तो 2 tan inverse x का फार्मूला होता है tan inverse 2x upon 1 minus x square. तो यू हैव अ कॉमन एक्सपीरियंस 11th में भी देख चुके हैं, अगर ट्रिग्नोमेट्रिक फार्मूलाज याद नहीं है तो आगे आप कुछ नहीं कर पाएंगे. सेम वे इज हेयर, आई अप्लाइड द फार्मूला and this expression will get converted into tan inverse of something or plus tan inverse 1 by 7. Now you finally apply the formula for tan inverse x plus tan inverse y, and for sure ye tan inverse 1 aa jayega. Kyun? Kyunki answer hame pata hai pi by 4 hai, so it has to be tan inverse 1. Any doubt to anyone?
Okay. Check out this question. Solve for x. और ये आपको इक्वेशन गिवन है इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक. तो tan इनवर्स x प्लस tan इनवर्स y टाइप एक्सप्रेशन गिवन है. तो वी विल डायरेक्टली अप्लाई दी फॉर्मूला ऑन LHS अपॉन 1 माइनस x इंटू y. बट वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, डू नॉट फॉरगेट, सून आई अप्लाई दिस फॉर्मूला, दिस इज ओनली वैलिड व्हेन द प्रोडक्ट ऑफ दीज टू इज लेस देन 1. दैट इज 6x स्क्वायर शुड बी लेस देन 1 और x स्क्वायर इज लेस देन 1/6. सो व्हाटसो एवर वैल्यू ऑफ x आई एम गेटिंग एट द एंड, that must satisfy this condition. Probably one of the answer will be get rejected. So this is the way using the formula I can easily check out. तो ये normally student भूल जाते हैं कि आपने formula तो लगा लिया, but ये condition क्या थी कि x into y should be less than 1. तो ये आपको use करना है. इसके बाद तो simple है. This would be 5x upon 1 minus 6x square. ये tan inverse right side में आ जाएगा, tan pi by 4 और which is clearly 1, cross multiply and I will get a quadratic equation after rearrangement. So I'm sure easily clear हो गया होगा मेथड अप टू दिस स्टेप. अब एक्स की वैल्यू निकालनी है तो आप चेक करिए क्या हो रहे हैं, 6 and -1. तो +6x - 1x कंबाइन फर्स्ट टू एंड लास्ट टू, तो इससे क्या आ जाएगा, 6x कॉमन x+1, -1 कॉमन x+1. And that would give me the value of x as 1/6 or -1. अब हमें चेक करना है, क्लेम नहीं कर सकते कि ये दोनों आंसर ठीक आ चुके हैं. तो केस वन केस टू. केस वन व्हेन x इज 1/6, आप चेक करिए ऊपर इस कंडीशन में, तो x स्क्वायर लेस देन दिस. तो चेक इट आउट, दैट इज 1/36 लेस देन 1/6 विच इज ट्रू. देयरफॉर वन ऑफ द आंसर क्लियरली 1/6 आ गया. इसी तरह से हम बात करेंगे केस टू की, व्हेन एक्स इज -1. तो -1 का स्क्वायर लेस देन 1/6 मतलब 1 less than 1/6 which is not true. So x equal to -1 is actually rejected. So negative value है इसलिए reject नहीं हुई है. Do remember this. कई बार हमारा एक misconception बन जाता है कि अगर negative value या fraction आई है वो तो पक्का है reject होगा. That is not the case. Look at the condition and how I mean apply to दिस कंडीशन, और उसके बाद आपको डिसाइड करना है. तो दिस वैल्यू विल गेट रिजेक्टेड. तो ओनली वन पॉसिबल सॉल्यूशन, x इक्वल टू 1/6. ऑल्टरनेटिवली हम क्या कर सकते थे, जो मैं रिकमेंड बिल्कुल नहीं करूंगा, कि आपने एक कंडीशन अगर मैं नहीं भी अप्लाई करता, चलो मेरे पास x की वैल्यू आ गई थी 1/6, आप गिवन इक्वेशन में x को 1/6 रख दो और सॉल्व करके देखो, तो LHS और RHS इक्वल आ जाएंगे. बट व्हेन आई पुट x इक्वल टू -1, ये -1 अगर मैं यहां रखूंगा और फिर आप जब उसको सॉल्व करना शुरू करते हैं, वी हैव अ कॉमन ऑब्जर्वेशन कि ये भी नेगेटिव बाहर कॉमन आ जाएगा tan इनवर्स में से, यहां से भी नेगेटिव कॉमन. LHS वुड बी नेगेटिव, RHS वुड बी पॉजिटिव. सो दैट वे आई कैन ऑल्टरनेटिवली जस्टिफाई दैट the x equal to -1 value is rejected.
but highly recommended use this concept in fact in the very first step. जैसे फॉर्मूला सोचा कंडीशन डराइव करके रख लीजिए लाइक दिस, तब मुझे वो वैल्यूज पुट करना और अननेसेसरी लंबी कैलकुलेशन में नहीं जाना पड़ेगा. इन द लास्ट जब 12th रही थी तो उस समय दिस टॉपिक वॉज डिलीटेड, जो 30% रिड्यूस किया गया था. एज ऑफ नाउ देर इज नो ऑफिशियल नोटिफिकेशन, बट पॉसिबली शायद कुछ सिलेबस है जो डिलीट करवा दिया जाए. बट अभी तक तो मैंने आपको डिलीट वाला पोर्शन भी, इन केस अगर वो फ्यूचर में होता है दैट मैसेज विल कम अप, तो उसमें मैं आपको जहां चैप्टर 5 और 6 में जो आइसोलेटेड टॉपिक्स हैं जिनका कहीं पे कोई लिंक नहीं है अदर टॉपिक्स के साथ, तो मैं सिर्फ उन्हें स्किप करवाऊंगा फॉर अ टाइमिंग, बट अदरवाइज आई एम गोइंग टू टीच ऑलमोस्ट एवरीथिंग. बाकी नोटिफिकेशन अगर कुछ आता है और कन्वे होगा मैसेज, आई विल डेफिनेटली लेट यू नो. चेक दिस आउट, सॉल्व करना है आपको इस इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन को क्लियरली. This is tan inverse x plus tan inverse y. Let me apply the formula. Tan inverse x plus y upon 1 minus xy. But very important thing, जैसे ही मैंने कौन सा formula लगाया tan inverse x plus tan inverse y का, do not forget this product xy should be less than 1. That is x square minus 1 is less than 1 or x square should be less than 2. तो कंडीशन मैंने पहले ही डराइव कर लिया कि जो भी मेरा आंसर आने वाला है दैट शुड सेटिस्फाई दिस कंडीशन. बस इसके बाद तो हमें पता है ये नॉर्मल. अब देखिए टैन इनवर्स ये ऊपर आ गया 2x अपॉन 1 माइनस, और ब्रैकेट को ध्यान से ओपन करना, कई बार इसी स्टेप में गलती हो जाती है. व्हेन आई ओपन दी ब्रैकेट तो आई विल गेट 1 2 माइनस एक्स स्क्वायर, और लॉजिकल कैंसिलेशन से ये वैल्यू किसके इक्वल आ गया 8/31. सो दैट यहां इतना तो ये क्लियर हो ही रहा है, ये 2 4 8 हो गया. क्रॉस मल्टीप्लाई तो ये आ जाएगा 31x इज इक्वल टू 8 minus 4x square. रीअरेंज आई विल गेट अ सिंपल क्वाड्रेटिक इक्वेशन. तो इसे स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म पता चल रहा है देखते ही 32 and -1. कंबाइन फर्स्ट टू एंड लास्ट टू, सो इस तरह के क्वेश्चंस कॉमन
या देर वॉज सम नेटवर्क इशू, आई थिंक लास्ट का कुछ पार्ट अगर मिस हुआ है तो प्लीज चेक आउट. आई एम शेयरिंग द स्क्रीन अगेन. यस, आई डोंट नो कब मेरा इंटरनेट गया था और कितना पोर्शन रह गया है जो एक्सप्लेन नहीं हुआ. इज इट क्लियर? प्लीज चेक आउट द सॉल्यूशन. ओके, चेक आउट दिस अनदर क्वेश्चन. सॉल्व करना है. टैन इनवर्स 1 माइनस एक्स अपॉन 1 प्लस एक्स इज हाफ ऑफ टैन इनवर्स एक्स. ये इंपॉर्टेंट चीज है, आपको ऑलरेडी कंडीशन गिवन है कि एक्स शुड बी पॉजिटिव. सो देयर आर टू वेज, आई मीन एटलीस्ट जो मेरे को पता है, वी कैन अप्लाई देम. तो चेक इट आउट. वन ऑफ द वे यूजुअल जो मेथड अप्लाई किया जाता है वो क्या है, ये वाला टू LHS में ले आए. तो ये टू tan inverse ऑफ 1 माइनस एक्स अपॉन 1 प्लस एक्स इसके इक्वल आ जाएगा. सो दैट अब ये बन गया फॉर्मूला ऑफ 2 tan inverse x का. तो 2 tan inverse x होता है tan inverse 2x अपॉन 1 माइनस एक्स स्क्वायर. तो ये फॉर्मूला जब यहां अप्लाई करा तो याद रखो x की जगह तो अब ये पूरी टर्म है. तो क्या हो जाएगा, 2x, x की जगह ये लिख दिया और नीचे क्या आएगा, 1 माइनस एक्स और पूरे का होल स्क्वायर. एंड दिस इज इक्वल टू tan इनवर्स x. बस इसके बाद tan इनवर्स का लॉजिकल कैंसिलेशन है, ये लिख के नहीं दिखाते हैं, बार बार बता रहा हूं. और उससे ये क्वाड्रेटिक में कन्वर्ट होगा. आफ्टर यू टेक द LCM एंड सिंप्लीफाई, इट विल गेट कन्वर्टेड इनटू क्वाड्रेटिक. और आप उस क्वाड्रेटिक को सॉल्व कर लेंगे, दो आंसर्स आ जाएंगे. हो सकता है कोई कंडीशन की वजह से रिजेक्ट हो जाए, राइट? तो बेसिक आइडिया ये क्या हो गया, 2 इंटू 1 माइनस एक्स अपॉन 1 प्लस एक्स अपॉन, मैं LCM भी ले रहा हूं साथ साथ, तो ये और अपॉन में आ गया 1 प्लस एक्स का होल स्क्वायर. एंड दिस इज इक्वल टू एक्स. यू टेक द LCM एंड सिंप्लीफाई, यू विल गेट अ क्वाड्रेटिक एंड सॉल्व. दिस इज द वन वे. अदरवाइज द रिकमेंडेड मेथड इज, नोट केयरफुली, कैन एनीवन सजेस्ट क्या करना चाहिए? एनी आइडिया अबाउट दिस, क्या है ये? इफ यू नोट LHS, LHS इज अ डायरेक्ट फॉर्मूला ऑफ tan इनवर्स 1 माइनस tan इनवर्स एक्स. रिवर्स थिंकिंग सोचिए, अगर मेरे पास लिखा होता कहीं पर भी tan इनवर्स x माइनस tan इनवर्स y, हम उसे क्या लिखते हैं, tan इनवर्स x माइनस y अपॉन 1 प्लस एक्स वाई. तो बस हमने क्या करा, अब की बार इस एक्सप्रेशन में x को 1 रख दिया और y की जगह x रख दिया यहां पर. तो दिस विल गेट कन्वर्टेड इनटू दिस डायरेक्टली. तो दिस इज ऑल अबाउट, एज आई ऑलरेडी मेंशन, फॉर्मूला सिर्फ आपको लेफ्ट से राइट में याद नहीं करना है, RHS टू LHS भी आना चाहिए. तो उसको समझना है कि हाउ आई अप्लाइड दिस फॉर्मूला हियर.
सो व्हाट विल हैपन, आप देखो इसका बेनिफिट क्या हुआ, जैसे ही मैंने एलएचएस को ये फॉर्मूला लगा के लिख दिया और दिस इज हाफ टैन इनवर्स एक्स एज इट इज, टैन इनवर्स वन हो गया पाई बाय फोर, और ये टैन इनवर्स एक्स ये नेगेटिव है, आरएचएस में आकर प्लस का हो गया, सो दैट दिस वुड बिकम लाइक टर्म आ गई है, ऐड कर दो टैन इनवर्स एक्स आ जाएगा, दिस गिव्स मी टैन इनवर्स एक्स एस पाई बाय सिक्स, और एक्स विल बी टैन पाई बाय सिक्स विच इज वन बाय रूट थ्री, यू आर रिक्वायर्ड आंसर। ये तो चलो ऑटोमेटिकली कंडीशन को सेटिस्फाई कर गया, अब क्वेश्चन में कंडीशन देने का पर्पस यही रहा था कि अगर आप लेंदी मेथड करते, क्वाड्रेटिक आती तो वो नेगेटिव वैल्यू रिजेक्ट करनी होती, बट अगर आपने डायरेक्ट लॉजिक से और वाला मेथड लगा लिया, इट वुड बिकम मच इजियर टू अंडरस्टैंड। Another question, solve for x. Yes, any idea कैसे करें स्टार्ट? सर टू टाइम इनवर्स एक्स फॉर्मूला यस, बाहर जो ये टूल दिया हुआ है उसकी वजह से मेन आपको पहला स्टेप ये सोचना है, सो दैट ये क्या बन जाएगा, टैन इनवर्स टू इंटू एक्स, एक्स की जगह कॉस एक्स है, अपॉन वन माइनस एक्स का होल स्क्वायर। आप डायरेक्ट कॉस स्क्वायर एक्स लिख सकते थे, सो दैट दिस विल बिकम वन माइनस कॉस स्क्वायर एक्स होता है साइन स्क्वायर एक्स, और आप इसे लिख सकते हैं टू बाय साइन एक्स। अब लॉजिकल कैंसिलेशन हो गया साइन टैन इनवर्स का, तो ये बचेगा टू से टू कैंसिल, राइट। तो अब आप यहां पर ध्यान से देखिए, व्हेन आई क्रॉस मल्टीप्लाई, एक साइन एक्स से साइन एक्स आप ऊपर भी कैंसिल कर सकते थे, बट अगर एक स्टेप थोड़ा सा एक्स्ट्रा दिखा दें तो क्लियर और हो जाएगा। आई विल टेक साइन एक्स कॉमन, तो साइन एक्स माइनस कॉस एक्स दैट इज जीरो, इट विल गिव मी साइन एक्स जीरो और साइन एक्स इज कॉस एक्स, दिस इज रिजेक्टेड, वाई? यस, आंसर आ चुका है क्लियरली पाई बाय फोर, ये रिजेक्ट क्यों होगा? सर अगर हम सर वहां पे कोट एक्स बना दे तो वो भी फर्क नहीं पड़ता, वो चाहे टैन में करो या कॉट में करो, दोनों से ही आप चेक कर लो, आंसर तो पाई बाय फोर ही आ रहा है। हाँ सर दो केसेस नहीं बन रहे। हाँ नहीं, दो केस तब भी बन रहे हैं, आप कुछ भी कर लो, ये साइन एक्स से साइन एक्स जो नॉर्मली हम क्या करते हैं, एक बार प्लीज सभी इस चीज को ध्यान से देखना, एक्स स्क्वायर अगर एक्स लिखा है, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ एक्स, सिंपल क्वेश्चन पूछा है, इफ एक्स स्क्वायर इज एक्स फाइंड एक्स, सो व्हाट इज द आंसर? सर चेक इट वन एट आउट, इट जीरो इज यस, इट इज नॉट ओनली वन, कि हम क्या नॉर्मली सोचते हैं एक एक्स से एक्स कट गया तो एक्स आ गया वन, डू रिमेम्बर दिस इज अ क्वाड्रेटिक इक्वेशन, सो इट विल गेट टू डिफरेंट आंसर्स। सेम वे यहां पर ये एक तरह से क्वाड्रेटिक बन रही थी, तो दो आंसर पॉसिबल थे, बट साइन एक्स अगर मैं क्वेश्चन को ध्यान से देखूं, ये कॉसिकेंट एक्स क्या होता है, वन बाय साइन,
और अगर मैं एक्स को जीरो रख देता हूं, साइन एक्स को जीरो रख दिया, तो 1/0 इज नॉट डिफाइंड, तो वैसी टर्म पॉसिबल नहीं होंगी, तो वो एक्सप्रेशन ही इम्पॉसिबल या इन्फिनिटी में ले जाएगा, इसीलिए मेरा क्वेश्चन अनडिफाइंड हो जाता है। और अगर क्वेश्चन को डिफाइंड रखना है तो आई नीड टू रिजेक्ट दिस आंसर। बट यस, बोर्ड में अगर आप ये वाला केस नहीं भी दिखाते और इसके बाद ही सीधा आप लिख देते क्रॉस मल्टीप्लाई या साइन से साइन काटा और आपने उससे ये लिख दिया, तो यू विल गेट द फुल मार्क्स, दैट इज नॉट एन इश्यू। बट कंसेप्चुअली वन नीड टू अंडरस्टैंड द फॉलोइंग स्टेप्स एज वेल। Another possibility for solve for x. Cos of tan inverse x is sine of cot inverse 3/4. सबसे पहली बात, यहां cos दिए है ना बाहर, तो मैं इसे cos inverse में चेंज कर लेता हूं। कैसे होगा? राइट एंगल ट्राइंगल मेथड। टैन क्या होता है? ये एक्स लिखा है, एक्स का मतलब एक्चुअली एक्स बाय वन, परपेंडिकुलर बाय बेस, ठीक है? तो यहां एंगल कुछ भी रहा हो हमें उससे फर्क नहीं पड़ता, तो ये न्यूमेरिकल वैल्यू से ये एक्स बाय वन आ गया, ये हो गया रूट ऑफ 1+x² हाइपोटेन्यूस। अब कॉस क्या होता है? बेस बाय हाइपोटेन्यूज। नोट केयरफुली, LHS कैसे लिखा गया है? सेम वे RHS को सोचता हूं, ये कॉट इनवर्स 3/4 है, राइट? तो एक तो कॉट इनवर्स 3/4, क्विकली मैं टैन इनवर्स 4/3 ले सकता हूं। टैन क्या हो गया? परपेंडिकुलर बाय बेस, पाइथागोरस थ्योरम, ये 5 आ गया। अब यहां बाहर साइन था, इसीलिए आई विल कन्वर्ट इनसाइड वाली टर्म इनटू साइन इनवर्स, और वो होता है परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेन्यूस। इफ द फर्स्ट स्टेप इज क्लियर, और यही सबसे इंपॉर्टेंट था, इसके बाद तो लॉजिकल कैंसिलेशन एंड ये इसके इक्वल आ जाएगा, देन देन स्क्वायरिंग या क्रॉस मल्टीप्लाई कर देता हूं पहले, एंड देन स्क्वायरिंग बोथ द साइड्स। 25 इज 16 इंटू 1+x², 25 इज 16+16x², और ये इधर आकर माइनस 9 इज 16x², x² इज 9/16 और x इज +-3/4। यू आर रिक्वायर्ड आंसर। अब वैसे देखा जाए तो आपको ये भी सोचना था कि क्या कोई आंसर रिजेक्ट तो नहीं होना, बट यहां मैंने वैसे चेक कर लिया, अगर आप दोनों वैल्यूज पुट करते हैं, बाहर कॉस है, कॉस के अंदर पॉजिटिव आए या नेगेटिव आए, कॉस ऑफ -θ इज कॉस थीटा, तो इसीलिए बोथ द आंसर शुड बी वैलिड। तो एग्जाम में ये बता देंगे, सो दैट इज ग्रेट, क्योंकि यहां एक्चुअल में कोई वैल्यू रिजेक्ट एक्चुअल में नहीं हो रही है। यस, चेक आउट दिस क्वेश्चन, ये लास्ट क्वेश्चन हम लेंगे। राइट द फॉलोइंग इन द सिंपलेस्ट फॉर्म। तो सिंपलेस्ट फॉर्म में करना, इसको चलो वाई कह दिया, तो अगर आपको ठीक यस
आपको ये दिया हुआ है एंड एक्सप्रेशन को अगर आप ध्यान से देखें तो मैं आपको बता चुका हूं सब्स्टिट्यूशन अप्रोच। अगर ऐसी टर्म गिवन हो किसी भी इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक एक्सप्रेशन में, पुट एक्स को कॉस थीटा, भानु ने बता दिया है, सो पुट एक्स को कॉस थीटा, बट मैं हाफ एंगल अवॉइड करना चाहता हूं, इसीलिए आई विल पुट एक्स को कॉस टू थीटा, दैट्स इट। बाकी कॉस थीटा से भी वही आंसर आएगा, ये आ जाएगा, टेकिंग कॉस इनवर्स बोथ द साइड्स, और थीटा बन गया हाफ कॉस इनवर्स एक्स। आई विल बी यूजिंग दिस एट द लास्ट। अब आप चेक करिए, मैंने ये वैल्यूज पुट करी, एक्स की जगह लिख दो कॉस टू थीटा, वन प्लस कॉस टू थीटा, वन माइनस कॉस टू थीटा, रेस्ट एज इट इज, एंड दिस कन्वर्टेड इनटू आवर स्टैंडर्ड फार्मूलस, ये कितना आ गया, टू कॉस स्क्वायर थीटा एंड टू साइन स्क्वायर थीटा बाय टू। वाई आ गया साइन इनवर्स रूट टू कॉस थीटा प्लस रूट टू साइन थीटा बाय टू। लॉजिकली वैसे अगर आप ध्यान से सोचें, अंडर द रूट कॉस स्क्वायर थीटा मॉड ऑफ कॉस थीटा होता है, बट मैंने यहां पर डायरेक्टली कॉस थीटा यूज करा, मॉड नहीं किया है, क्यों, क्योंकि मैंने इस कंडीशन को साथ में चेक कर लिया था कि ये पॉजिटिव वैल्यूज ही आने वाली हैं। अब वो इतना डिटेल में बोर्ड में कभी भी नहीं जाते हैं, इसीलिए आई विल सिंपली अवॉइड टॉकिंग अबाउट जनरली मोस्ट ऑफ द कंडीशंस, बट अदरवाइज कंसेप्चुअली यहां मॉड आना चाहिए था। एनीवे ये कितना आ जाएगा, टू को सेपरेट कर दिया तो टू रूट टू अपॉन टू हो गया वन बाय रूट टू, और इधर आ जाएगा वन बाय रूट टू साइन थीटा। रिमेंबर एंड रिकॉल कर चुके हैं हम इलेवेंथ में ऐसे क्वेश्चन, वन बाय रूट टू को साइन पाए बाय फोर लिख दिया, और इस वन बाय रूट टू को लिख दिया कॉस पाए बाय फोर, रीजन बीइंग इट गेट कन्वर्टेड इनटू द फॉर्मूला ऑफ साइन ए प्लस बी। चेक इट आउट, साइन ए प्लस कॉस बी प्लस कॉस ए साइन बी, लॉजिकल कैंसिलेशन, एंड थीटा कितना था हमारा, ये रहा हाफ कॉस इनवर्स एक्स, विच इज द एक्सप्रेशन इन इट्स सिंपलर फॉर्म, योर रिक्वायर्ड आंसर। यस ठीक है भानु, any doubt to anyone? Chale, I'm ending the class then. Complete the work in your homework. Do practice.